तो देखो भाई लोग, अपना ग्रुप जो है संजय पहुंच चुका है और ये जो रिवर देख रहे हो ना, ये इंडस रिवर है। तो अपना सारा ग्रुप इधर है। तो यहाँ से जाएंगे हम सीधा ले, पहले खलसी निकलेगा उसके बाद ले, ठीक है। इंडस रिवर देखो भाई कितना भयंकर लग रहा है, बढ़िया लग रहा है पूरा।